तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि आईसीयू में जो वेंटिलेटर है उसको लो एयर प्रेशर क्यों आ रहा है। ओके, तो ये वेंटिलेटर है, आप देख सकते हो नीचे कंप्रेसर है। तो मैं अभी कंप्रेसर ऑन कर दिया है मैंने। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो प्रेशर है वो 2 kg में नहीं जा रहा है। ठीक है, 2 kg आप देख सकते हैं 1.5 तक ही जा रहा है। तो एक्चुअली रिक्वायर्ड होता है एटलीस्ट 4 to 5 के बीच में, मगर ये जो प्रेशर है बहुत ही कम आ रहा है। तो हम देखेंगे उसकी ट्रबल शूटिंग मेथड जो है। ये हर एक वेंटिलेटर के साथ दोस्तों हो सकता है। ओके, क्योंकि हर एक वेंटिलेटर को जो है कंप्रेसर लगता ही है, और सेम एरर जब आएगा तो आपको क्या करना है। ओके, क्योंकि हर एक वेंटिलेटर को कंप्रेसर तो सेम ही होता है। ओके, तो देखेंगे हम। ये देखिए, ये साइड का हम दोनों साइड में डोर्स होते हैं, तो एक साइड के हम डोर ओपन करके देखेंगे कि कहाँ पे कुछ लीकेज है या जो वॉल्स है वो प्रॉपरली काम कर रहे हैं या नहीं। एक्चुअली होता क्या है, सपोज़ आपका कंप्रेसर ऑन है मगर प्रेशर बिल्डअप नहीं हो रहा है, तो कहाँ पे तो लीकेज हो सकता है। 99% चांसेस है। ओके, तो देखेंगे हम। फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हो अभी भी जो प्रेशर है वो बिलो 2 है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे ये है हमारा तो अभी मैंने जैसे ही देखा, डिसमेंटल किया, तो मुझे ये जो पाइप है, होस है एयर की, इसमें थोड़ी सी एयर जो लीकेज है वो मुझे यहाँ पे फाइंड आउट हो गया है। ओके, तो मैं सॉर्ट आउट करने की कोशिश करता हूँ आपके सामने कि लीकेज कहाँ पे है। आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे लीकेज है। इसके लिए जो है प्रेशर बिल्डअप नहीं हो रहा था। ठीक है, तो हम अभी सपोज़ लीकेज कम है तो आप इसको क्या कर सकते हो, फेविक्विक से या ये कर सकते हो। अगर नहीं है तो बेस्ट है मेरा सजेशन कि न्यू पाइप, न्यू होस आप उसको रिप्लेस कर सकते हो न्यू होस के साथ, तो ये बेटर रहेगा। ओके, ठीक है। किसी वेंटिलेटर मतलब किसी की जान किसी के आप दाव पे लगी होती है। ठीक है, हॉस्पिटल में, तो उसके साथ आपको बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना है। तो मेरा सजेशन यही होगा कि आप रिप्लेस ही कर दो। तो जो साइज़ है मैंने ले लिया था ऑलरेडी। ठीक है, तो मेरे पास एक दूसरा ये ऑलरेडी था, तो मैंने ये रिप्लेस कर दिया है कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हो। ओके, ये इनलेट है। इनलेट वो जो वहाँ पे वॉल होता है वहाँ से थोड़ा सा लीकेज था, तो अभी मैं चालू किया हूँ। देखेंगे कि प्रेशर कहाँ तक जा सकता है। तो 2 तक तो आ गया दोस्तों। यस, आप देख सकते हो कि स्लोली प्रेशर इंक्रीज़ हो रहा है। ओके, इसका मतलब जो है वो फॉल्ट हमारा सही था, और एग्जैक्टली हमने फॉल्ट को फाइंड आउट करके रिप्लेस किया है, जिसकी वजह से ये देख सकते हो आप प्रेशर अभी 5 kg तक जा चुका है। ओके, तो 5 to 5 ये मोर देन इनफ है, आप देख सकते हो। और अभी हम ऊपर का जो वेंटिलेटर है वो स्टार्ट करके देखेंगे। ठीक है, तो उसके बाद जो लोअर प्रेशर जो अलार्म है वो चला गया है या नहीं, हमको इजीली इस तरीके मतलब पता चलेगा। कंप्रेसर तो ऑन ही है, आप देख सकते हो प्रेशर डाउन नहीं हुआ है। तो अभी हम वेंटिलेटर ऑन करेंगे। तो अभी वेंटिलेटर ऑन किया है, आप देख सकते हो। ओके, तो ये यहाँ पे जो ऊपर फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख रहे थे लो एयर प्रेशर, वो अलार्म चला गया, मतलब कंप्रेसर इज़ रेडी दोस्तों। ओके, तो देखिए ये लर्निंग पर्पस वीडियो है। अगर मेजर कुछ भी इश्यू रहा तो आप कंपनी जो सर्विस इंजीनियर होते हैं उनकी हेल्प ले सकते हो, ये सजेशन है मेरा। अगर छोटी बड़ी मतलब छोटी इश्यू है तो आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो।